मोटू छुट्टी लेकर अपने घर को जा रहा था, इसी जंगल में एक शेर रहता था, जो हर आने जाने वालों को छेड़ता, जैसे ही शेर की नजर मोटू पर पड़ी, वो जाडियों में छुप कर ये कहने लगा, मोटू हैरानी से इधर उधर देख रहा था, अचानक आवाज बंध हो गई, जैसे ही मोटू आगे बढ़ा, फिर शेर बोला, मोटू फिर रुख गया, जैसे ही आवाज रुकी तो मोटू ने देखा, एक शेर लकड बगगों से अपनी जान बचा कर भाग रहा, ये देख, मोटू ने फौरण शेर को अपने पीछे छुपा लिया, मोटू जोर से चीखा, डर कर सभी लकड बगगे वहां से भाग गाए, शेर ने मोटू से अपनी गलती की माफी मांगी, फिर मोटू ये गाना गाते हुए आगे चला गया,